Singh Bitta in Delhi in 1993. His mercy plea has been rejected by the president. कोई समझौता आतंकवाद के साथ नहीं होना चाहिए और कानून को अपना काम करने देना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी इस किस्म के किसी भी सवाल पर अपनी नीति को नहीं छोड़ेगी, हम इसके विरोध करेंगे, बिल्कुल विरोध करेंगे। मैंने कहा कि असेंबली के अंदर भी बाहर सब जगह विरोध करेंगे। 23 सीटा थे, सारा कुछ कर रहे, लेकिन टोटल 117 सीटा थे। भारतीय जनता पार्टी प्रयत्न कर रही, कोशिश कर रही, क्योंकि उथे भी साडा गठबंधन दे सहयोगी चुनाव लड़ रहे ने। पंजाब दी हर सीट ते भारतीय जनता पार्टी चुनाव की तैयारी करेगी। हर विधानसभा क्षेत्र में भी ऐसी पोलिंग स्टेशन बाकी सारी व्यवस्था कर रहे हैं। इसमें भारतीय जनता पार्टी, अकाली दल, उनके आपस में बातचीत चल रही है। जहां कोई जरूरी होगा, किसी सीट को एक्सचेंज करना होगा, ये कर लेंगे। अंबरम को तुरंत त्याग पत्र देना चाहिए या उनको मंत्रिमंडल से निकाला जाना चाहिए, क्योंकि बिल्कुल साफ हो गया है अगर चिदंबरम की सहमति न होती तो नीलामी रोकी जा सकती थी और ये जो लगभग 225 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है, ये बच सकता था। We'll hold this thought over here. It's time to take a short break. Do stay with us. Welcome back. We'll resume our discussion on Bhullar issue. We have on phone line Mr. Harish Rai Dhanda with us. Dhanda ji, break to jaan to pehla asi BJP da reaction is mudde utte apde channel utte chalaya siga. Tadi saathi party jo hai, oh kuch hor keh rahi hai. Oh, is da virodh kar rahe ne. To si is bare ki kehna chahoge? देखो जिथे तक श्रोमणी अकाली दल का गल है, मैं उस पार्टी का मैंबर अज के दिन नहीं है, पर मेरी निजी राय, आई एम 100% इन एग्रीमेंट विद सुखपाल खहरा। हाँ जी। इफ अ मेंबर हैज बीन केप्ट बैक एज अ कंडेम्ड प्रिजनर फॉर सच अ लॉन्ग टाइम एंड द जजमेंट इज अ स्प्लिट जजमेंट एंड इट इज बेस्ड ऑन कन्फेशनल स्टेटमेंट्स, देन डेथ सेंटेंस प्रोबेबली इज नॉट द आंसर। But we are no one to question it. It's up to the courts of the court to say what they want to say. हाँ जी। But we have a right to express ourselves. Right. And if that expression is made in the assembly, I appreciate that. That should be valued. That should be respected. Right, Sukhpal ji, थोड़ा तो पूछूंगी। दो में parties, श्रोमणी अकाली दल ते बीजेपी, ਦੋਨੋਂ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਾਏ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਕੱਲੀ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਰਾਏ ਡਿਫਰੈਂਟ ਨਹੀਂ ਗੀ। ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ ਤਾਂ ਰਾਏ ਆ ਗਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਤਾ, ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਮਰਥਨ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਖੋਹ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਕੰਟਰਡਿਕਸ਼ਨ ਹੈ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ 2008 ਵਿੱਚ ਸੁਮੇਧ ਸਿੰਘ ਸੈਣੀ ਦੇ ਬਚਾਓ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਇੱਕ SLP ਫਾਈਲ ਕੀਤੀ ਔਰ ਉਸ SLP ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਐਫੀਡੇਵਿਟ ਫਾਈਲ ਕੀਤਾ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾਣਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਮੰਨਿਆ ਜਾਣਾ। ਉਸ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦਵਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਹਾਰਡਕੋਰ ਅੱਤਵਾਦੀ ਵਿਦ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਸਪੋਰਟ ਬੇਸ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਵਰਤੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ। ਤੇ ਹੁਣ ਕਿਉਂਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਨੇੜੇ ਨੇ, ਸਿੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਵੀ ਲੈਣੀਆਂ, ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਾਣਾ ਵਾ, ਇਸ ਲਈ ਹੁਣ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜੀ ਉਹਨੂੰ ਉਸਨੂੰ ਕਲੇਮੈਂਸੀ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹ ਮੰਗ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣਾ ਸਟੈਂਡ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰੇ ਕਿ ਕੀ ਆ ਉਹ ਸੁਮੇਧ ਸਿੰਘ ਸੈਣੀ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੁਮੇਧ ਸਿੰਘ ਸੈਣੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹੈ ਕਿ ਉਸਨੇ ਦਵਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਐਲੀਮੀਨੇਟ ਕੀਤਾ। ਕੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਸੁਮੇਧ ਸਿੰਘ ਸੈਣੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚੀਫ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੜੇ ਚਹੇਤੇ ਅਫਸਰ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਿਫੈਂਡ ਕਰਨ ਹਰੀਸ਼ ਸਾਲਵੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਐਕਸਪੈਂਸਿਵ ਲਾਇਰ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਇੰਗੇਜ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਕੇਸ ਵਿੱਚ, ਕਿ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਦਵਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ ਨੇ? ਇਹ ਅਕਾਲੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ। At the moment, they are indulging in double standards, dichotomy in politics. They'll have to answer this question. All right. मैं टाना जी को वापस जावांगी। टाना जी, अपन दूसरे मुद्दे के ऊपर गल करते हैं, which is right to service act. कुछ तरह का यह मानना है कि जो यह राइट टू सर्विस एक्ट है, यह सिर्फ दिखावे वास्ते है जो पास किया गया है, लागू करने दे विच हाले बड़ा उदे विच कम होना जो है वह बाकी है। तुसी इस बारे की कहोगे? It's well begun, is half done. It शुरुआत तक की थी। हाँ जी। ये बंदे इल्जाम लगाते हैं
तीर चलांदे हैं उन्होंने ये पूछा जावे क्या आपने प्रयास किया। एक प्रयास होया है, जे प्रयास मुकम्मल हो जाता है किसी आपत्ति है इससे, किसी तकलीफ है इससे, क्या लोगों को अख्तियार नहीं मिलने चाहिए, क्या लोगों को हक नहीं मिलना चाहिए कि उन्होंने छोटिया छोटिया जरूरत दलों बतौर हक मिलन या लंबे समय से निलंबित कर दिया जा कि लोगों को मिलन ही ना। जे एक बर्थ सर्टिफिकेट लैन जाए वह महीने भर ना मिले, गोदावरी की नकल लैन जाए, जमाबंदी नकल लैन जाए वह ना मिले, कनैक्शन लैन जाए बिजली का वह ना मिले। ये शुरुआत किने की आखिर जोड़ा शुरुआत करता है वह मैं समझना अच्छी गल की है। मैं सुखपाल जी को पूछांगी, एक मिनट राणा जी, मैं सुखपाल जी को पूछांगी, कुछ तरह यह मन रही ने कि जो अकाली दल है वह इसनों पास कर रहा है, उसनों लागू करन दी जो जिम्मेदारी हैगी है वह कांग्रेस के उत्ते पै सकती है, तो तुसी की इस एक्ट नूं सपोर्ट कर दे हो? पहली गल तो राइट टू सर्विस एक्ट इट्स अ वेरी गुड एक्ट एंड मैं जिहड़े कोई अच्छी गल करदी गवर्नमेंट उहदा स्वागत असीं करदे हां। असीं तां इसका होर डिबेट चाहुंदे हां विधानसभा दे विच, वी वांट टू एक्सपैंड द बेस ऑफ राइट टू सर्विस एक्ट। शायद इन्होंने 52 आइटम्स 52 सर्विस जिहड़ियां इनकलूड कीतियां ने, इहदे विच असीं होर 52 ऐड करवा सकते हैं। मिसाल के तौर पर लैट्स मेक ऑफिसर्स इन होल ऑफ द पंजाब अकाउंटेबल अकाउंटेबल बाय एटलीस्ट देयर टाइम स्केड्यूल कि वह 9 बजे अगर आन तो बिल्कुल 5 बजे उठणगे, अगर वह कितने उठ के जाएंगे तो वो एक चेक इन एंड चेकआउट रजिस्टर उत्थे पिया होवे कि कित्थे चले ने, उस मीटिंग का नाम, उसका टैलीफोन नंबर, क्योंकि आम जो असं टैलीफोन करते हैं किसी SDM किसी एडमिनिस्ट्रेटिव सैकटरी किसी वो कहते मीटिंग गए हुए हैं जी, लेकिन किसी कोई पता नहीं कि मीटिंग गए हैं। बहुत सारे ऑफिसर्स हैव बीन नोटिस प्लेइंग गोल्फ इन चंडीगढ़ वाइल ड्यूरिंग ऑफिस आवर्स। सो इस तरह दसो एक मिसाल दी है। इस एक्ट को होर लोकप्रिय बनाने लिए, लोगों के हित में बनाने लिए बहुत कुछ होर किए जा सकते, लेकिन फिर उही प्रॉब्लम आती कि समा इन्ना घट होना। तुम हैरान होंगे जसलीन जी कि कई बार विधानसभा के 10-10 अजिहे बिल 5 मिनट के टाइम पास किए जाते हैं बिकॉज दे हैव द मेजोरिटी। इन्होंने उत्थे हथ खड़े करके बिना डिबेट तो 10 बिल पास करवा देने। मैं इस बिल का स्वागत करता हाँ क्योंकि जिहड़ी भी चीज़ लोगों को अक्सर कोई सर्विसिज टाइम बाउंड की जा रही ने दे आर मोस्ट वेलकम, लेकिन असं वाई नॉट डिबेट इट एंड इनकलूड मोर सर्विसिज। असं मैंबर बहुत सारिया राय दे सकते हैं, असं बहुत कुछ होर इन्हों दस सकते हैं ता जो असं आप सर्विसिज इन होर पुख्ता बना लीए और पीपल फ्रेंडली बना लीए। इस बिल के खिलाफ नहीं असं है। मैं इतने बीर दविंदर जी लैके आना चाहवागी। बीर दविंदर जी जिहड़ा यह एक्ट है इसनों जिस मकसद नूं पूरा करन दे लई लियांदा जा रहा है, तुहानूं लगदा कि वह मकसद जो है वह पूरा कर सकेगा यह एक्ट? देखो अर्ज है कि मकसद बड़ा अच्छा है और ये बारे ऑर्डिनेंस पहले ही जारी हो चुका है दैट ऑर्डिनेंस हैज टू बी रिप्लेस्ड विद द एक्ट। दूसरा जेड़ा सुखपाल जी हुणे कह रहे सी कि असीं उहदे च होर सर्विसिज नूं शामिल करना चाहुंदे आ, तो मैं समझदा कि यह कोई क्लोज्ड इशू नहीं है। जदों बिल पेश होना है उहदे च ही एज ए मैंबर दे आर एंटाइटल टू मूव अमेंडमेंट्स। उस अमेंडमेंट से जिहड़ियां भी सर्विसिज शामिल करवाना चाहते ने वो बकायदा अपनी अमेंडमेंट विच देन, और 5 मिनट च कोई बिल पास नहीं हो सकता जे विरोधी धिर के मैंबर जिहड़े ने उहदियां डिफरेंट स्टेजस ते जदों बिल इंट्रोड्यूस होना है जदों बिल ते वोटिंग होनी है उदों ये एग्जैक्ट उस टाइम ते उठ के कह सकते हैं कि असीं इस ते बहस करना चाहते हैं। जिन्हें मैंबर उठणगे वह वक्त जिहड़ा हैगा द ऑनरेबल स्पीकर और द प्रिजाइडिंग ऑफिसर हू सो एवर शैल बी इन द चेयर इज बाउंड टू गिव टाइम टू द ऑनरेबल मैंबर। ही कैन नॉट रिफ्यूज टाइम के इस बिल से डिबेट नहीं हो सकती। राइट मिस्टर देवेंद्र, वी एक्चुअली गॉट योर पॉइंट, थैंक यू सो मच। We'll move ahead. Shromani Gurdwara Prabandhak Committee President Avtar Singh Makkar today said a television channel's contract with a religious body for relaying Gurbani live from Harmandir Sahib has been extended for 3 more months. Makkar said a 3-member committee would be formed to look into the issue and the decision would be taken after it submits its report. ਫਿਲਹਾਲ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਅਜੇ 3 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਐਕਸਟੈਂਡ ਕੀਤਾ ਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸਾਡਾ ਹੁਣ ਅਸੀਂ 3 ਮੈਂਬਰੀ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਗਠਨ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹ ਫੈਸਲਾ ਕਰੇਗੀ। ਨਾਲੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਪੱਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਕਮਰਸ਼ਲਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਅਸੀਂ,
असी ना सानू कई ऐसा गल् ने जड़िया असी जे चैनल काम करते हैं सानू कि सहूलत दे सकता जो जो कमरशलाइज होएगा सानू पैसे बाद दे देगा लेकिन सानू समा घट कर देगा लेकिन मैं जो होने वाले साढ़े थे कॉन्ट्रैक्टर ने मैं उन्होंने कहता कि कथा एक घंटा होगी कीर्तन के जो 15 मिनट कट्टे है पौने 8 तक किया 8 बजे तक होगा शाम रात साहब तो बाद सानू जरा इतिहास के कथा नहीं सानू समा चाहिए अद्धा घंटा दे दौ पौना घंटा दे दौ तो असी अपने प्रचार के सिस्टम वेख के यदा लाहा लेना चाहते हैं ये सानू बाकी जी कंसलेशन ने सब सैकेंडरी ने अज जरा चैनल कोई चला ना वो सारे कमरशलाइज ने असी रोज़ वेखते हैं उन्होंने मैं तो नहीं खैर वेखता मैं तो कितने कितने खबर ही सुनता पर चैनल टोटली कमरशलाइज ने असी इस स्थान पर जो चैनल असी करना है असी कमरशलाइज नहीं होने देना सुखपाल जी थोनों मैं इस मुद्दे पर भी इनकलूड करना चाहवागी गुरबाणी के लाइव प्रसारण का हक जिस चैनल के कोल है उसनों 3 महीने की एक्सटेंशन दे दी गई है कि तुसी इस फैसले को ठीक समझते हो बिल्कुल नहीं जी ये तो पिछले 11 साल का कॉन्ट्रैक्ट मैं नाम ही ले देना पीटीसी चैनल को एंड एवरीबडी नोज इन पंजाब के पीटीसी चैनल में किस किस के वेस्टड इंटरस्ट हैं और एक पासे मक्कड़ जी कह रहे हैं कि असं कमर्शलाइज नहीं करते हाँ जी दूसरे पासे जिहड़ियां टर्म्स एंड कंडीशन एग्रीमेंट दी सारियां उहदे विच लिखिया बकायदा तौर पर कि 2 करोड़ 1 लाख रुपया हर साल एस जी पी सी के एजुकेशन हेल्थ के जो इंस्टीट्यूशन ने उस लई चैनल मुहैया कराएगा 50 लाख रुपया एनुअल फीस एस जी पी सी के अकाउंट में जमा होंगे 10% रॉयल्टी जिहड़ियां एडवर्टाइजमेंट्स आउंदियां ने गुरबाणी तो पहला ते गुरबाणी तो बाद वो जरा 10% जिहड़ी भी रॉयल्टी आऊगी उहदा 10% हिस्सा एस जी पी सी नूं जमा करवाया जाएगा ओवरसीज रॉयल्टी जी क्योंकि विश्व के जारी गुरबाणी जरा पैसा वह भी एस जी पी सी के अकाउंट में जमा कराया जाऊगा लेकिन मैं अच्छी तरह जानता वा कि इस चैनल ने पिछले 11 साल क्योंकि 2000 का कॉन्ट्रैक्ट चल रहा वा दे हैव नॉट फुलफिल द कंडीशन ऑफ यू नो ऑनर द कंडीशन ऑफ द एग्रीमेंट नंबर वन नंबर टू ये कह रहे हैं कि कमर्शियल नहीं गा अगर कमर्शियल नहीं गा पहली गल तो फिर उन्होंने चैनलों तो यह कमर्शियल रेट्स आप क्यों या चीज़ा ले रहे हैं और दूसरा गल अगर कमर्शियल नहीं करना चाहते दैन वाई आर दे ओनली ऑप्टिंग फॉर वन चैनल कल एक चैनल विशेष एक्सकलूसिव राइट्स क्यों दे रहे हैं सारे चैनल्स ला दें कि जेड़ा भी चैनल आवे हिंदुस्तान चो विश्व विचो शायद बीबीसी भी दिखाना चाहे सीएनएन दिखाना चाहे लेट देम ऑल शो लाइव टेलीकास्ट ऑफ गुरबाणी अक्रॉस द वर्ल्ड अगर आज फर्ज करो 50 लाख आदमी देख रहा मे बी टुमोरो 1 करोड़ आदमी उस गुरबाणी देख सकता इसलिए they are hiding something they are not coming out with the entire they should sgpc should issue a white paper on this issue actually all right aur sikhan nu dassan saryan nu guru nanak naam lewa nu ke masla hai ki hai how do you think it should be decided as to who should telecast the gurbani see like I said first ke the president of sgpc is saying ke is nu commercialize nahi kar rahe to fir ek ek simple advertisement de dena akhbaran de vich world like a global tender ke jis bhi television channel ne दरबार साहब चो गुरबाणी की रिले करना चाहते हैं दे आर मोस्ट वेलकम अपनी शर्त रखते हैं जिस तरह इन्होंने कहा कि 1 घंटा कथा वास्ते टाइम दस दिन कि असं उस चैनल मिनिमम टाइम असं इन्ना लवेंगे जे चैनल आना चाहते हैं उन्होंने स्वागत है तो फिर कल्ले एक पीटीसी चैनल में ही क्यों सारे राइट्स दिते जा रहे हैं एक तो यह बहुत चर्चा का विषय आम लोगों के मनों के यह विषय वा कि क्यों एक चैनल वैसे तो अगर कंपीटिटिव बिड करन कमर्शियल तो हुण भी है जी वैन दे आर चार्जिंग 2 करोड़ 1 रुपीज 1 लाख रुपीज दे आर चार्जिंग 50 लाख रुपीज दे आर गिविंग